गुड मॉर्निंग ऑल ऑफ़ यू। आज हम कुछ हेल्दी लाइफ टिप्स के बारे में डिस्कस करेंगे, जो कुछ घरेलू नुस्खे हैं उनके बारे में बताएंगे। मैं मिस्टर अरुण कुमार चौधरी, नर्सिंग ट्यूटर। आज हमारा फर्स्ट पॉइंट है सर्दी खांसी के घरेलू नुस्खे कौन कौन से हैं। फर्स्ट है गाजर का जूस निकालकर इनमें 2 टीस्पून शहद मिलाकर पीने से शरीर गर्म रहता है और इससे सर्दी जुकाम जैसी समस्याएं दूर होती हैं। नेक्स्ट आता है सर्दी में प्याज को काटकर उसे सूंघने के बाद नाक खुल जाती है। इसके अलावा टीस्पून प्याज में 1 टीस्पून शहद मिलाकर खाने से सर्दी खांसी जुकाम और गले की खराश दूर हो जाएगी। नेक्स्ट आता है नींबू और शहद के इस्तेमाल से सर्दी और जुकाम में फ़ायदा होता है। 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू का रस 1 गिलास गुनगुने पानी या फिर गर्म दूध में मिलाकर पीने से भी काफ़ी लाभ होता है। नेक्स्ट आता है सर्दी से बचाव के लिए कपूर का प्रयोग भी फ़ायदेमंद है। कपूर एक टिक्कियों को रुमाल में लपेटकर बार बार सूंघने से आराम मिलता है और बंद नाक खुल जाती है। नेक्स्ट आता है सूप चाय गर्म पानी का सेवन करें। ठंडा पानी मसालेदार खाना आदि से परहेज करें। नेक्स्ट है अनार के जूस में थोड़ा अदरक और पीपली का पाउडर डालने से भी खांसी को आराम मिलता है। नेक्स्ट आता है लहसुन को घी में भून लें और गरम गरम ही खा लें। यह स्वाद में ख़राब हो सकता है लेकिन स्वास्थ्य के लिए एकदम शानदार है। नेक्स्ट आता है अलसी के बीजों को मोटा होने तक उबालें और इसमें नींबू का रस और शहद भी मिलाएं और इसका सेवन करें। जुकाम और खांसी से भी आराम मिलेगा। नेक्स्ट आता है अदरक, रुसा की पत्तियों और तुलसी की पत्तियों के रस में शहद मिलाएं। इसका सेवन करें, सर्दी और खांसी से आराम मिलेगा। नेक्स्ट आता है गर्म पानी में चुटकी भर नमक मिलाकर गरारे करने से सर्दी जुकाम के दौरान काफ़ी राहत मिलती है। इससे गले में राहत मिलती है और खांसी से भी आराम मिलता है। यह भी काफ़ी पुराना नुस्खा है। नेक्स्ट आता है अदरक को महाऔषधि कहा जाता है। इसमें विटामिन, प्रोटीन आदि मौजूद होते हैं। अगर किसी व्यक्ति को कफ वाली खांसी हो तो रात को सोते समय दूध में अदरक उबालकर पिलाएं। अदरक की चाय पीने से भी जुकाम में फ़ायदा होता है। नेक्स्ट आता है तुलसी और अदरक को सर्दी जुकाम के लिए रामबाण माना जाता है। इसके सेवन से इसमें तुरंत राहत मिलती है। नेक्स्ट आता है लहसुन सर्दी जुकाम से लड़ने में काफ़ी मददगार होता है। लहसुन में एलिसिन नामक एक रसायन होता है जो एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटीफंगल होता है। सर्दी जुकाम को संक्रमण लहसुन तेज़ी से दूर करता है। दालचीनी और जायफल काफ़ी गुणकारी होते हैं। इन दोनों को बराबर मात्रा में पीसकर सुबह शाम लेने से जुकाम ठीक होता है। नेक्स्ट है हल्दी को नमक के साथ गर्म करके पानी या दूध के साथ लेने से गले की खराश और सर्दी जुकाम में राहत मिलती है। इसमें अलावा हल्दी के साथ शहद मिलाकर दिन में 2 बार खाने से भी प्रॉब्लम दूर होती है। लास्ट है जितना हो सके गर्म पानी पिएं। आपके गले में जमा कफ खुलेगा और आप में सुधार महसूस करेंगे। ओके, थैंक यू। आप इस वीडियो को लाइक व शेयर करना न भूलें।